अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं वकास और मैं हूँ माजमिया ब्लॉग्स के प्लेटफार्म से बोल रहा हूँ। तो आज मैं आया हूँ हन्नान भाई की तरफ। हन्नान भाई जो है बैकग्राउंड में जो इनकी फैमिली हिस्ट्री है वो डॉक्टर फैमिली है। तो माशाल्लाह हर तरह की जो है इनके पास फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं। इन्होंने इस फैसिलिटीज़ के साथ साथ लव बर्ड भी जो है वो रखे हुए हैं, ब्रीड करवा रहे हैं। ये इनका फर्स्ट सीज़न है, उससे पहले जो है वो कनौर वगैरह जो है ब्रीड करवा रहे थे। तो आज हम इस हॉबी के हवाले से हन्नान भाई से बात करेंगे कि वो इसे एज अ हॉबी कैसा इंजॉय करते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम हन्नान भाई। क्या हाल चाल है? जी शुक्र अल्लाह का, आप सुनाए ठीक ठाक है? सर थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करवाइएगा अपना। मेरा नाम अब्दुल हन्नान है, मैं शेखुपुरा से बिलोंग करता हूँ और फिलहाल लव बर्ड्स ब्रीड करवा रहे हैं। राउंड अबाउट फर्स्ट सीज़न है मेरा और लास्ट ईयर मैं सनकनौर ब्रीड करवा रहा था और अल्लाह का शुक्र है लव बर्ड्स का रिस्पांस एज़ कम्पेयर टू बिग बर्ड्स अच्छा आ रहा है। मतलब इनकी ब्रीडिंग और इनकी केयर उनसे बहुत कम है, पर इनका ख्याल रखना तो पड़ता ही है, जाहिर बात है। तो कौन कौन से लव बर्ड्स आप ब्रीड करवा रहे हैं? मेरे पास कमर्शियल में पड़ा हुआ है। कमर्शियल में अल्बाइनो, क्रीमिनो, डेकिनो, पारब्रूस प्लेटिनोज और फर्दर पेल फेलोज हैं ऑफलाइंस में, और डेल्यूट अभी ऐड करना है इंशाल्लाह इसी सीज़न में। सही है, मतलब आगे आप फ्यूचर जो है वर्किंग उस पर जो है डेल्यूट ऐड करें। डेल्यूट कमर्शियल से हट के फिर जाएंगे दूसरे में। सही है। अच्छा माशाल्लाह मैं देखा है आपने ये बिल्कुल एक सेपरेट सा जो है फार्म बनाया हुआ है। हाँ जी, हर तरह की माशाल्लाह ये आपको चीज़ें जो है थोड़े से शौकीन से हैं। अच्छा, साथ नेचुरल हैबिटेट में रहने का अपना ही है। ज़रा लव बर्ड्स के साथ वाले रूम में लव बर्ड्स हैं, इस रूम में मैं होता हूँ। सारा दिन तकरीबन यहाँ पर ही गुजर जाता है। सही। तो सुबह के टाइम हॉस्पिटल उसको देख लेते हैं, शाम को यहाँ पर लव बर्ड्स को एंजॉय करते हैं। सिर्फ इनकी ब्रीड वगैरह काफ़ी अच्छी है। इनकी बेसिकली लव बर्ड्स की आवाज़ बहुत अच्छी है। जी बिल्कुल। सनकनौर रखे हुए हैं ना, तो उनका साउंड वॉल्यूम 120 डेसिबल कानों को चुभता है। लव बर्ड्स बहुत बेहतर है उनसे। सही। और अल्बाइनो, क्रीमिनो थोड़ा सा ट्रिकी है ब्रीड करवाना। इनकी केयर पर डिपेंड है, जितनी केयर आप कर लेंगे, जितना इनका साफ सफाई का ख्याल रखेंगे ना, आपकी ब्रीड उतनी अच्छी होगी। सही। अच्छा मेरा ये हर दोस्त से ये सवाल होता है कि लव बर्ड डेफिनेटली कॉन्टीन्यूस बोलता रहता है, इसका एक शोर भी है। तो आप इसे जो है इसे इंजॉय करते हैं या आप इसे उतार लेते हैं? इसकी आवाज़ स्ट्रेस से फ्री करने वाली आवाज़ है। ये आपको इरिटेट नहीं करती। आप जितना मर्जी भी दिन से लेकर रात तक भी सुनते रहना, आपको इरिटेट नहीं करेगी लव बर्ड्स की आवाज़। वो एक म्यूज़िक की तरह ही है, आप इंजॉय करें उनको। तो आप इससे थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट कीजिएगा एज अ हॉबी और एज अ जो है बिजनेस। हॉबी अच्छी है और हॉबी के साथ साथ वो हॉबी तो बहुत ही अच्छी है जिसके साथ आपको अर्निंग भी आ रही हो। तो बिजनेस कमर्शियल का तो गुड है। आगे अब म्यूटेशंस में जा रहे हैं, लेट्स सी क्या होता है आगे पेल फेलोज और डेल्यूट्स में। सही। म्यूटेशंस तो माशाल्लाह बहुत अच्छा रिस्पॉन्स। अच्छा तो ये मुझे बताइएगा कि जो दोस्त इसे एज आ एंटी स्ट्रेस रखना चाहते हैं तो उन्हें आप क्या मशवरा देंगे? एंटी स्ट्रेस रख सकते हैं आप, अगर आप कुछ बर्ड्स रख दें ना महंगी म्यूटेशंस में जाए। सिंपल आप किंगफिशर लें, वो भी आपको स्ट्रेस फ्री कर देंगे एक बार। जब आप उनके साथ कुछ टाइम स्पेंड करेंगे ना, तो वो यू आर स्ट्रेस फ्री। फिजिबिलिटी रिपोर्ट्स का जो सीन चला हुआ है, इस पर आप थोड़ा सा इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? ये जी फिजिबिलिटी रिपोर्ट व्यूज़ के लिए ही है। अच्छा। इसके अलावा तो फिजिबिलिटी रिपोर्ट आप एग्जैक्ट नहीं बता सकते, जिंदा चीज़ है जी, उसका आप नहीं गारंटी दे सकते किसी भी चीज़ की। ब्रीडर पेयर है, आप ब्रीडर पेयर पहली बात तो किसी से ब्रीडर पेयर लेना, क्योंकि ब्रीडर पेयर बहुत कम लोग सही पेयर सेल करते हैं। और सेकंड फिजिबिलिटी रिपोर्ट आप ये नहीं कह सकते कि अल्बाइनो, अगर आप अल्बाइनो टू अल्बाइनो ब्रीड करवा रहे हैं तो 28,000 का पेयर है, वो आपको पहली ब्रीड में आपको 5 या 4 चिक्स देगा, इम्पॉसिबल है। पहला आपका क्लच हो सकता है इनफर्टाइल हो जाए, हो सकता है आपका पहले क्लच में 5 बच्चे आ जाए, हो सकता है एक भी ना आए।
सही। तो फिजिबिलिटी रिपोर्ट वहाँ पर आपकी कैंसिल हो जाती है। जब डेड एंड शेल होता है ना, तो वो बंदा सिर्फ कैंडलिंग करके एग को देख सकता है, उसके बाद कुछ नहीं कर सकता। ये बड़ा ना सीन चला हुआ जी, इतने लगाओ इतने कमाओ। सर ये उनकी फिजिबिलिटी रिपोर्ट्स ना सिर्फ वहाँ पर ही फेल हो जाती है। जब आप केजेस की तरफ जाते हैं ना, सबसे पहली चीज़ ऐड करना है आपने केजेस। उसके बाद आपने बाकी की आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें पूरी करते करते ना, वो फिजिबिलिटी रिपोर्ट जब तक आप कैलकुलेशन करते हैं ना, फिजिबिलिटी रिपोर्ट पीछे रह जाती है। वो सिर्फ फिजिबिलिटी एक पेयर की बता रहता है, बाकी चीज़ों की नहीं मैनेज, बाकी चीज़ें भी मैनेज करनी पड़ती हैं। फिजिबिलिटी रिपोर्ट पर ना जाएँ, थोड़ी सी मेहनत करें, थोड़ा सा टाइम लगा लें, काम अच्छा है, लेकिन फिजिबिलिटी आप इसको नहीं कर सकते, क्योंकि ज़िंदा चीज़ है, ज़िंदा चीज़ की फिजिबिलिटी आप नहीं दे सकते। तो आपका कहना का मतलब यह है कि इसमें फिक्स अर्निंग नहीं है, जो आपकी किस्मत में वो आपको मिलेगा। आपकी मेहनत पर है, आपकी मेहनत पर है। आप जितना उनका ख्याल रखेंगे ना, वो बर्ड्स आपका उतना ही ख्याल रखेंगे। उनकी ब्रीड अच्छी आएगी माशाल्लाह। इस बार मेरा अच्छा रिस्पांस रहा है, मतलब 80-90% हैचिंग रही है। डेड एंड शेल भी होता है, चिक्स एक्सपायर भी हो जाता है, बहुत कुछ है इसमें। पर फिजिबिलिटी पर ना चलें, खुद एक पेयर से स्टार्ट करना, बेशक फिशर से स्टार्ट करना, आपको खुद ही फिजिबिलिटी आप अपनी बनाएं। अच्छा जी, हनान भाई का ये पहला सीज़न है, इनके जितने डीएनएस है ना, मेरा ख्याल है 25 इन्होंने एक दफ़ा करवाए हैं और 30-35 एक दफ़ा करवाए हैं। तो पहले सीज़न में इतनी अच्छी प्रोग्रेस लेना भी बड़ी अच्छी बात है। और मोस्टली मेरे सारे क्रिमिनोज थे। हाँ जी, कमर्शियल बर्ड्स, क्रिमिनोज, अल्बाइनोज, डेकिनोज वगैरह थे। बस मेहनत की है जी। तो पहली अर्निंग पे आपकी क्या वो कंडीशन थी? बस ये पहली अर्निंग पर पहले तो यकीन ही नहीं था कि बर्ड भी सेल होता है। फिर पहली अर्निंग माशाल्लाह, मेरा पहली सेल्स ही मेरी 150K की थी। क्रीमिनोज थे, अल्बाइनोज थे। तो आप खुद अंदाज़ा लगा लें, जब जिसकी पहली अर्निंग इतनी हो तो उसको रिस्पॉन्स अच्छा ही होगा। चस्का पड़ जाता है। अभी मैंने खुद भी बर्ड्स रोके हुए हैं नेक्स्ट सीज़न के लिए, इंशाल्लाह ब्लू 2 की वर्किंग है सारी माशाल्लाह। हाँ जी, ब्लू 2 की तरफ भी बहुत से दोस्त जो है ना वो शिफ्ट हो रहे हैं। हाँ जी, ब्लू 2 की वर्किंग मेरे पास अब क्रिमिनो में है और पेल फेलोज में है। सही माशाल्लाह। पार ब्लू अपलाइन पेल फेलो और पार ब्लू अपलाइन स्पेड पेल फेलो का सही, वो ब्लू 2 की वर्किंग के लिए यूज़ कर रहा हूँ। आगे भी इंशाल्लाह डेल्यूट में भी ब्लू 2 की वर्किंग के लिए ऑफलाइन में ही करनी है माशाल्लाह। तो ये थी स्टोरी हनान भाई की। तो अब चलते हैं इनके शेड में आपको विज़िट करवाते हैं, इन्होंने कौन कौन से बर्ड्स रखे हैं और उनकी आपको प्रोग्रेस भी दिखाते हैं। माशाल्लाह जी, ये बर्ड रूम है, बहुत खूबसूरत, हर तरह से मैनेजेबल। और सबसे जो अच्छी बात लगी है ना, वो यहाँ पे बिल्कुल सफाई है। आपको किसी तरह की कोई डस्ट, कोई चीज़ आपको नज़र नहीं आ रही। अगर आप इनकी ट्रेस भी देखें तो ट्रेस भी माशाल्लाह से बड़े अच्छे तरीके से साफ़ और मैनेज की हुई है। जी भाई, ये अल्बाइनो टू कार्बन स्प्लिट इनो माशाल्लाह। ब्लू अपलाइन स्प्लिट एल्यूटर, ग्रीन यूवी अपलाइन स्प्लिट सही, अल्बाइनो ब्लैक आई स्प्लिट रेड है और अच्छा। साथ अल्बाइनो रेड है सही और माशाल्लाह। ये भी अल्बाइनो रेड है और साथ कार्बन स्प्लिट इनो। सही, ये फ्यूचर की पेयरिंग है जी। अच्छा माशाल्लाह। ये पेजल विजुअल में और स्प्लिट पेजल भी है सही। और इसके बाद ये अल्बाइनो माशाल्लाह, रेड टू रेड लगा हुआ है। सही, ये भी अल्बाइनो डेकिनो माशाल्लाह। मोस्टली आपकी जो है वो कमर्शियल बर्ड पे अभी वर्किंग ज़्यादा है। कमर्शियल बर्ड्स पर ये है, कमर्शियल बर्ड्स ही ज़्यादा ब्रीड करवा रहा हूँ। सही है बाकी कुछ फॉस्टर्स लगे हुए हैं और एक पार्लो ऑफ लाइन का लगा हुआ है माशाल्लाह। ये वाला तेरे पार्लो ऑफ लाइन सही, पेंसिल अच्छा। और पार्लो ऑफ लाइन स्प्लिट पेंसिल, ये ब्लूटूथ की वर्किंग के लिए है। इसके अलावा बाकी फॉस्टर नेक्स्ट सीजन के लिए कुछ बर्ड्स रोके हुए हैं। सही है, कुछ यहाँ पर है, ये सारे मेल्स हैं और उस साइड पे सारी फीमेल्स रखी हैं। सही। अच्छा, आपने कोई बर्ड बेचने हो तो वो काइंडली बता दें कि आपके फॉर सेल कौन से बर्ड हैं कि नहीं? फिलहाल तो फॉर सेल नहीं है। अच्छा, बाकी अगर फॉर सेल होंगे तो मैं ब्रॉडकास्ट लिस्ट में चला जाता है। सही है। मेरा नंबर मैं आपको लिखवा दूँगा, नंबर आप शो कर दें फिर भी। 034 जी। 003 ठीक होगा, इस पर आप कॉन्टैक्ट करके मेरे से पूछ सकते हैं। फिलहाल तो मेरे पास अवेलेबल नहीं है, अगर हुए तो मैं ज़रूर बता दूँगा। जी ठीक। हनान भाई का माशाल्लाह रूम का विजिट, बहुत अच्छे बर्ड इन्होंने और क्वालिटी वाले बड़े अच्छे बर्ड रखे हैं। स्पेशली कमर्शियल का काम कर रहे हैं, इसके अलावा ये पेड़ चालू जो भी डाली वर्किंग करना शुरू कर दी है उन्होंने, मतलब परचेजिंग कर रहे हैं।
तो माशाल्लाह बहुत मज़ा आया। आखिरी पैगाम तो यही है कि आप लवबर्ड को रखें ज़रूर, एज आ इट स्ट्रेस रखें। दूसरे नंबर पे ये आपको नेचर के करीब करती है, और तीसरे नंबर पे जो लवबर्ड है इसे आप केयरिंग पर्सन बनते हैं। डेफिनेटली आप इनकी केयर करते हैं तो आप खुद भी एक केयरिंग पर्सन बनते हैं। अगर आप इनकी केयरिंग करेंगे तो डेफिनेटली आप अपने इर्द गिर्द अपने दोस्तों अपनी फैमिली से भी एक केयरिंग पर्सन बनते हैं। तो ये इसका भी एक बहुत बड़ा फ़ायदा है। अगर नेचुरल की बात करें तो नेचुरल बर्ड जो है ये इसे आप इसको हर तरह से इसकी केयरिंग करते हैं, इसे दाना पानी टाइम पे देते हैं, इसके फूड का ख्याल रखते हैं, ब्रीडिंग सीजन में इनको आप अच्छे तरीके से मैनेज करते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा अर्निंग का सोर्स भी है, उसके साथ साथ एक एज आ हॉबी भी है। तो आप क्या समझते हैं सर? ये एज अ हॉबी भी है, इनकम की सोर्स भी अच्छी है। कमर्शियल बैट में जो नया बंदा है वो कमर्शियल बैट में जाए, मोटेशन की तरह शुरू में ना आया, आप कमर्शियल बैट में जाए, बैट को ब्रीड करवाएं, मैंने भी बोला है आपकी अच्छी अर्निंग होगी। केयर करें, सफाई करें, केयरिंग तो आपको ऑटोमेटिकली हो जाएगी। जब इनके डालने का आपने दिन में 2 बार ख्याल रखना और पानी का, तो आप केयरिंग करती ऑटोमेटिकली हो जाएगी। उनका देखें तो आप इनके पास खड़े हो बातें नहीं कर सकते, छोटे में तो ये था कि आज का ब्लॉग। तो इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह नेक्स्ट इंटरव्यू में दोबारा आपके साथ आ जाऊँगा।